सिप्रा इज देयर, वैष्णवी गोटे, अबोली, प्रतीक्षा। ऋतुजा, देन व्हाट अबाउट अदर्स? प्रतीक। प्रतीक्षा प्रतीक्षा खोबरे, व्हाट यू आर प्रेजेंटिंग? प्रसन्ना। सो एनी डिफिकल्टी इन दैट पार्ट? एनी डिफिकल्टी यू आर फेस्ड? हो रहा नो। इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम है। ठीक है, ओके, नो प्रॉब्लम। सो कैन एनी वन टेल मी लाइक हाउ मेनी नंबर ऑफ बटरफ्लाइज आर रिक्वायर्ड देयर? टोटल नंबर ऑफ बटरफ्लाइज रिक्वायर्ड टू कंप्लीट दैट फ्लो डायग्राम फॉर एन इक्वल्स टू 16। यू मे एक्सपेक्ट दिस एज अ 6 मार्क्स क्वेश्चन डायरेक्टली टू ड्रॉ द बटरफ्लाई डायग्राम ऑफ लाइक मे बी 16 पॉइंट और मे बी 32 पॉइंट, वट एवर इट इज। सिंपली ड्रॉइंग द डायग्राम इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट विथ ऑल द पॉइंट्स कवरिंग लाइक मल्टीप्लायर्स, इनपुट्स। इफ यू आर राइटिंग इट प्रॉपरली देन इट्स ओके। यस, सो हाउ मेनी नंबर ऑफ बटरफ्लाई इज रिक्वायर्ड टू कंप्लीट दैट पार्ट? एनी वन? प्लीज गिव द रेस्पॉन्स क्विकली। बटरफ्लाइज कितने लगते हैं वहां पे? हेलो, एम आई ऑडिबल टू ऑल? 32 32। वाई यस 32? वाई 32 मैडम? बाय यूजिंग द फॉर्मूला सर एन बाय टू फोर और इनटू लॉग 32। एन टू ओके द बेस ओके ओके। सो फॉर ईच स्टेज यू रिक्वायर हाउ मेनी बटरफ्लाइज? 8 8 बटरफ्लाइज। टोटल नंबर ऑफ स्टेजेस आर फोर फोर, राइट? सो 8 मल्टीप्लाइड बाय 4, द नंबर ऑफ बटरफ्लाइज रिक्वायर्ड फॉर 16 पॉइंट डीआईटी एफएफटी एल्गोरिथम इज 32। ओके, so how many twiddle factors you require or the multipliers you require? Anybody? How many multipliers you require? How many multipliers require to complete the diagram? मल्टीप्लायर मतलब ट्विडल फैक्टर, आप जो लिख रहे हैं ना, ओमेगा 40, ओमेगा 20, अगेन 32 इट इज, बिकॉज ई स्टेज रिक्वायर अगेन एन बाई टू मल्टीप्लायर्स, राइट? सो दैट मीन्स इफ इट इज 16 पॉइंट, सो मीन्स ई स्टेज इज रिक्वायरिंग 8 मल्टीप्लायर्स अगेन। ओके, इज एवरी वन हैज अंडरस्टूड? यस यस सर सो एनी कंफ्यूजन हियर? नो सर What is the input bit sequence? Can anyone tell me what is the input bit sequence? X of 0, X of 8, X of 4, X of 12, X of 2, X of 10, X of 6, X of 14, X of 1, X of 9, X of 5, X of 13, X of 3, X of 11, X of 7, and X of 15. Okay. Hope everyone has done this way only. Yes, sir. Yes, sir. Now, I hope that like there is no any question with this part. So everybody has understood like how to calculate
a DIT FFT for 4 point. We have calculated like DIT FFT for 8 point, and even we have drawn a diagram for 62 bit also. Lekin us type ke examples aapko nahi pucha jayega. Sirf diagram they may ask you, right? So solving the example on that part may be again a bit lengthy part, or else it may take a maximum time. We can solve that, but it may take a maximum time. So can I move to the next part? Yes. So others, anybody is having any question here so that I can take up that part? Otherwise I will move to the next topic. Okay, if there is no question, I will move to the next topic. That is further part. You just write the title for today's lecture as Radix 2 DIF FFT algorithm. Radix 2 DIF FFT algorithm. The full form of DIF is, just write it, decimation in frequency. The full form of DIF is decimation in frequency. What is the full form of DIT? Decimation in time. That is decimation in time. So that means in a previous derivation or in the previous case, we have decimated a time function. Yahan pe we are decimating the frequency function, right? So that is the main difference here. So that's what we are calling it as a decimation in frequency FFT algorithm, right? So you just add one line before going to start with. It is just again a derivation we need to do. It is similar to the previous derivation with only slight changes are there. You just add that. In this algorithm, in this algorithm, the output sequence x of k, in this algorithm, the output sequence x of k, in this algorithm, the output sequence x of k is divided into, in this algorithm, the output sequence x of k is divided into smaller and smaller, is divided into smaller and smaller subsequences, is divided into smaller and smaller subsequences, smaller and smaller subsequences in the same manner, in the same manner as in the DIT algorithm, in the same manner as in the DIT algorithm, as in the DIT algorithm, full stop, as in the DIT algorithm, full stop. Here also, we consider n, that is capital N, capital N, to be a power of 2, capital N to be a power of 2, N to be a power of 2, full stop. Show that capital N equals to, what is the equation we will write? Show that capital N equals to, how we are writing that? 2 raised to V. Yes, capital N equals to, it is 2 to the power V, 2 to the power V, full stop. The goal is separately evaluate. The goal is to separately evaluate the odd number and even numbered. The goal is to separately evaluate the odd numbered and even numbered
frequency samples, odd numbered and even numbered frequency samples. We start with the DFT formula. We start with the DFT formula. Hope you understood what I have written, its meaning. So what we are doing here, as the way how we have done with the DIDFFT algorithm, the same way we are moving ahead here. The difference is that the x of k we are decimating, there x of n we are decimated, right? So let us understand the diagram for that. So here, so this is what the thing, how we are doing that part. तो ये अपना 8 point sequence है x of n, right? So what we are doing here is we are dividing it into the 4 points again. Then the butterfly diagram is like the first, it is 8 point butterfly diagram you will get. Then again, then we are dividing this 4 point values into 2 point, like 4 point, 4 point butterfly diagrams, right? And then we are dividing it into the 2 point butterfly diagram. तो यहाँ पे पूरा उल्टा प्रोसेस है. जैसे वहां पे हम डीआईडी में क्या किए थे, 2 point, 4 point एंड 8 point वी हैव डन. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? यस सर. वेर इन डीआईएफ वी आर डूइंग लाइक 8 point, 4 point एंड 2 point. कंप्लीट रिवर्स डायग्राम आएगा आपका. सो दिस इज व्हाट द फॉर्मेट वी आर फॉलोइंग फॉर दैट. ओके, सो लेट अस अंडरस्टैंड एग्जैक्टली. सो जस्ट राइट दिस. To divide n point sequence, to divide n point sequence x of n, to divide n point sequence x of n into 2 n by 2 point sequence, to divide n point sequence x of n into 2 n by 2 point sequence into 2 n by 2 point sequence. So that is, just write these two equation. The first one is x of n, which we are writing it as for the value 0 less than or equals to n, less than or equals to n by 2 minus 1. And the second one is x of n plus n by 2, 0 less than or equals to n, less than or equals to n by 2 minus 1. What does it indicate? Can anyone tell me? What is that first point is indicating? Suppose aapka sequence 8 point hai. To pehla values kya kya aayenge aapke? What will be the values of x of n? Yes. So if it is 8 point, so what will be the value of x of n? Sequence क्या आएगा आपका x of n का यहाँ पे? X of 0, x of 4, x of 2, x of 6, x of 1, no, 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 madam, no. So you just come out of that part now. We are deriving the next derivation now. अभी यहाँ पे आपका 8 point sequence है, ठीक है? तो यहां पे हम उसको कैसा स्प्लिट कर रहे हैं? सो हाफ पोर्शन आई एम राइटिंग विद द वैल्यू 0 to 3, मतलब 0 लेस देन आर इक्वल्स टू एन, लेस देन आर इक्वल्स टू एन वैल्यू 8 है आपका. 8 by 2 क्या हुआ? 4, 4 माइनस 1 3. सो x ऑफ n विल हैव द वैल्यू फ्रॉम 0 टू 3, मींस x ऑफ 0, x ऑफ 1, x ऑफ 2 एंड x ऑफ 3. 4 4 वैल्यूज आ गए वहां पे. Are you getting this? Yes, sir. Or still any confusion? No, sir.
हेलो, यस सर, नाउ एम आई ऑडिबल? यस सर, यस सर। ओके, हैव यू अंडरस्टूड दिस पार्ट? तो पहला हमारा क्या स्पीक बिट्स आएंगे, लाइक एक्स ऑफ 0, एक्स ऑफ 1, एक्स ऑफ 2, एक्स ऑफ 3 आएंगे, और दूसरे सीक्वेंस से हमारे क्या वैल्यूज आएंगे, व्हाट द वैल्यूज यू विल गेट, विल गेट द नेक्स्ट फोर वैल्यूज, राइट? तो वो हिसाब से हम गिवन सीक्वेंस को डिवाइड कर रहे हैं। अंडरस्टूड? हैव अंडरस्टूड दिस पार्ट? यस सर। नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पार्ट। सो यू जस्ट राइट, कंप्यूट द डीएफटी ऑफ एन पॉइंट सीक्वेंस एक्स ऑफ एन। टू कंप्यूट द डीएफटी ऑफ एन पॉइंट सीक्वेंस एक्स ऑफ एन, टू कंप्यूट द डीएफटी ऑफ एन पॉइंट सीक्वेंस एक्स ऑफ एन, सो जस्ट राइट डाउन दिस। सर स्क्रीन इज नॉट विजिबल। स्क्रीन नॉट विजिबल? ओके, लेट मी शेयर इट। नाउ इज इट विजिबल? यस सर। ओके, सो फर्स्ट यू राइट द पॉइंट एज, टू कंप्यूट द एन पॉइंट डीएफटी ऑफ एन पॉइंट सीक्वेंस एक्स ऑफ एन, देन यू जस्ट राइट डाउन दिस। लेट मी टेल यू स्टेप बाय स्टेप हियर। सो व्हाट इज दिस फर्स्ट पार्ट? सो फर्स्ट आई हैव टेकन अ डेफिनेशन ऑफ डीएफटी, बराबर। आर यू गेटिंग दिस? फर्स्ट आई हैव यस सर। टेकन एज अ डेफिनेशन ऑफ डीएफटी, देन दिस एक्स ऑफ के आई एम डिवाइडिंग इट इनटू द फोर पॉइंट फोर पॉइंट वैल्यूज, मतलब एन इक्वल टू 0, एन बाय 2 माइनस 1, मतलब यहां पे क्या रहेंगे, 0 टू 3 इफ इट इज एन पॉइंट, देन अगेन 4 टू 7, आई एम डिवाइडिंग इट इनटू द फोर पॉइंट फोर पॉइंट सीक्वेंस। Then after that, I am just substituting the value of x of n as it is in the first part, but in the second summation, we are changing the value of n by n plus n by 2. So n equals to 0, n by 2 minus 1, x of n plus n by 2, because we want to calculate the next point values here, and the omega n to the power n plus n by 2 into k. Now, if you split this part, so we can write it in this way, like n equals to 0 to n by, like as the summation value is same, so I can take it as a common, n equals to 0, n by 2 minus 1, x of n plus wn to the power n by 2 my, k. So can anyone tell me how this part is coming? Koi batayenge? आप इसको अगर स्प्लिट करेंगे तो व्हाट विल हैपन, डब्ल्यू एन टू द पावर एन के एक आएगा, राइट? इट विल बी लाइक एन के इज द वन पार्ट मल्टीप्लाइड विथ व्हाट विल राइट, डब्ल्यू एन टू द पावर व्हाट वी कैन राइट अगेन, एन बाय टू माइनस, सॉरी एन बाय टू इंटू के। सो ये अगर आप different, like if you separate this part you will get it in this way, barabar. Then this wn to the power nk I am just taking it as a common and we are writing it in this way. Now the value of this wn to the power n by 2, what is that value, Wn to the power n by 2, what we can write? Can anyone tell me?
हेलो, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ डब्ल्यू एन टू द पावर एन बाय टू? कोई बताएंगे मुझे? इट्स -1। माइनस वन। आ रहा है समझ में सबको? कैसा आ रहा है वो? और इज देर एनी डिफिकल्टी? होप यू ऑल अंडरस्टूड दैट लाइक व्हाट वी आर राइटिंग इज वी आर सिंपली दिस डब्ल्यू एन कैन बी रिटन एज डब्ल्यू एन कैन बी रिटन एज ई पावर माइनस जे टू पाई बाई एन। ठीक है, अगर यहां पे एन बाई टू है सो आई एम जस्ट मल्टीप्लाइंग दिस विथ एन बाई टू अगेन, सो दिस विल बी इक्वल टू व्हाट विल राइट, सो दिस एन एन गेट कैंसल्स राइट, एंड देन दिस एन एन विल गेट कैंसल एंड टू टू विल गेट कैंसल, इट इज ई पावर माइनस जे पाई, सो द वैल्यू ऑफ ई पावर माइनस जे पाई इज वन, सो दैट्स वॉट वी आर राइटिंग हियर। अंडरस्टूड? एनी डिफिकल्टी इन अंडरस्टैंडिंग दिस? नो सर। नाउ दिस इज वॉट लाइक माइनस वन टू द पावर के आई रिटर्न, देन नेक्स्ट वी विल राइट इट लाइक दिस। आई विल जस्ट राइट टू सेपरेट द इवन एंड ऑड नंबर सैंपल्स ऑफ एक्स ऑफ के, टू सेपरेट द इवन एंड ऑड नंबर सैंपल्स ऑफ एक्स ऑफ के, लेट अस राइट के इक्वल्स टू टू आर फर्स्ट पार्ट, के इक्वल्स टू टू आर एज अ फर्स्ट पॉइंट एंड के इक्वल्स टू टू आर प्लस वन इन द सेकेंड केस। टू सेपरेट द इवन एंड ऑड नंबर सैंपल्स ऑफ एक्स ऑफ के, लेट के इक्वल्स टू टू आर, लेट के इक्वल्स टू टू आर कॉमा के इक्वल्स टू टू आर प्लस वन, के इक्वल्स टू टू आर एंड के इक्वल्स टू आर प्लस वन, वेर आर इक्वल्स टू जीरो वन अप टू एन बाय टू माइनस वन। तो क्या होगा यहाँ पे अभी? दैट लास्ट सीक्वेंस, सो इफ आई रिप्लेस के बाय द वैल्यू टू आर, जस्ट राइट ऑन दिस, आई एम रिप्लेसिंग द के, यू जस्ट गिव द नंबर्स अदरवाइज हियर राइट, तो इस लास्ट इक्वेशन को जस्ट गिव द नंबर एज इक्वेशन वन, एक्स ऑफ के जस्ट गिव द नंबर एज इक्वेशन वन, गिव द नंबर एज इक्वेशन वन। नाउ सो व्हाट्स हैपनिंग हियर? सो एक्स ऑफ टू आर इक्वल्स टू समेशन एन इक्वल्स टू जीरो एन बाय टू माइनस वन एक्स ऑफ एन, इफ यू वॉन्ट यू जस्ट राइट वन पॉइंट एक्स्ट्रा ओवर हियर लाइक माइनस वन टू द पावर टू आर भी लिख सकते हैं आप, आर यू गेटिंग दिस स्टेप? यस, और इज देर एनी डिफिकल्टी अगेन? सो व्हाट आई हैव डन, वेर एवर के इज देर आई जस्ट रिप्लेस्ड इट बाय टू आर एंड सिंप्लीफाइड इट, आर गेटिंग दिस पॉइंट? आर यस सर। एनी डिफिकल्टी हियर? नो सर। नाउ यू मे आस्क मी क्वेश्चन हियर, सर माइनस वन कहां पे गया? कोई बताएंगे मुझे व्हाट विल हैपन हियर? एनीबडी? सो इन आवर इक्वेशन वन वी हैव लाइक माइनस वन टू द पावर के, टू आर इज इवन नंबर, सो माइनस वन रेज टू इवन नंबर इज वन। वेरी गुड,
So if I take like minus 1 to the power 2r, so as we know that like 2r is an even number, minus 1 to the power any even number will be equals to 1, it is. That's correct. We call this as equation 2. Call it as equation 2. Next, if I replace r by k by the value 2r plus 1, just write it as if I replace k by the value 2r plus 1, we will get this equation. If we replace k equals to 2r plus 1, so we will get this equation. X of 2r plus 1 equals to n equals to 0 to n by 2 minus 1. Or yahan pe, if I take minus 1 to the power 2r plus 1, its value goes -1. minus 1 because it is an odd number. So minus 1 to the power any odd number will be the minus again. So call it as equation 3. Call it as equation 3. Or Yes, sir. others, Yes, sir. any difficulty, any confusion here? No, sir. Okay, now next we just write this. Let x1 of n equals to, let x1 of n equals to x of n plus x of n plus n by 2. Let x1 of n equals to x of n plus x of n plus n by 2. X2 of n equals to x of n minus x of n plus n by 2 into wn to the power n, into wn to the power n for n equals to 0, 1 up to n by 2 minus 1. For n equals to 0, 1 up to n by 2 minus 1. N equals to 0, 1 up to n by 2 minus 1. Finished? Yes, sir. Can I move further? Yes, sir. So we just substitute this value in the previous equation, like equation 2 and 3. Using above equation, equation 2 and 3 becomes, using above equation, equation 2 and 3 becomes x of 2r equals to n equals to 0 to n by 2 minus 1, x1 of n, w n by 2 n r it is. And x of equation 3 will become as x of 2r plus 1 is equals to n equals to 0 to n by 2 minus 1, x2 of n, w n by 2 n r it is. So simply, I am substituting the value as x1 of n and x2 of n. So any doubt here, any question? Any difficulty in understanding this? No, sir. Now, let's move further. Just write
बटरफ्लाई कंप्यूटेशन फ्लो ग्राफ, बटरफ्लाई कंप्यूटेशन फ्लो ग्राफ. सो यू मे एक्सपेक्ट दिस एज अ थेरी क्वेश्चन अगेन. दे विल आस्क यू राइट लाइक डिराइव एन इक्वेशन फॉर रेडिक्स टू डीआईएफ एफएफटी एल्गोरिथम. सो देयर यू नीड टू डू दिस डेरिवेशन. जस्ट राइट बटरफ्लाई कंप्यूटेशन फ्लो ग्राफ. सो यू जस्ट नोट डाउन दिस बटरफ्लाई डायग्राम. Yes, I finished. Yes, sir. By looking at this diagram, what is the difference in this diagram and the butterfly diagram of DIT? क्या difference था? So what was the difference? और बोथ आर सेम. यस कैन एनीबडी. So what is the difference you are observing in this butterfly diagram and the previous butterfly diagram? Just go back to your previous class book or the notes, check it. So what is the difference? कुछ तो बताओ यार. आर यू ऑल देयर? यस क्या डिफरेंस है यहां पे? एंड ओनली सिप्रा हैज नॉट टेकन अ टेंडर टू गिव द ऑल द आंसर्स. आई एम एक्सपेक्टिंग द आंसर्स फ्रॉम एवरीवन. आई एम नॉट गेटिंग एनी आंसर फ्रॉम एनीबडी. Only she is giving the response like yes, no. Sometimes she is telling the answers also. I don't know what is the problem with others. So any difficulty or any questions, simply people are sitting idle. Yes, who will tell me the difference? Or should I ask roll number wise? Roll number 20 is there. Yes, हाँ sir. मैडम, कैन यू टेल मी द डिफरेंस नाउ? आर यू प्रेजेंट फॉर द प्रीवियस लेक्चर्स? sir. हाँ, देन टेल मी द डिफरेंस. अतर कसा वाला लगता है कि फक्त रामायण ऐकल्या सारखं होतं आहे. सो वी आर मूविंग ऑन एंड यू आर फॉरगेटिंग द प्रीवियस थिंग्स. दैट शुड नॉट हैपन. काय डिफरन्स आहे हे बटरफ्लाय डायग्राम मध्ये आणि लाईक प्रिवियस बटरफ्लाय डायग्राम? का दोन्ही सेम आहेत? काय झालं मॅडम? रोल नंबर 20. यस सर. क्या हुआ मैडम? यू टेल मी समथिंग. स्टार्ट स्पीकिंग.
एंड मिनिमम 20-25 टाइम्स आई हैव आस्क्ड लाइक एनी डिफिकल्टीज आर देयर, एनी क्वेश्चंस आर देयर, नो रेस्पॉन्स फ्रॉम योर साइड. रोल नंबर 25 इज देयर. लेट मी टेक द रैंडम नंबर्स नाउ. 25. If you are not giving a response to my call, I am just putting absent, even though you are present for the lecture. So 25 is absent. Next, 28. Yes, sir. Can you tell me the answer, madam? हाँ सर, हे फक्त प्रीवियस डायग्रामच्या उलटी आहे. काय उलटा आहे मॅडम? डायग्राम तर सेम आहे, डायग्राम मध्ये काय उलटा नाही. डायग्राम उलटा कुठे दिसते तुम्हाला? नंतर केले मल्टिपल, पहिल्यांदा अगोदरच्या ह्याच्यामध्ये पहिल्यांदा मल्टिप्लाय केले मग हां नंतर मायनस वन घेतलं. व्हेरी गुड. आता इथं डिफरन्स काय देतं? इन अ रॅडिक्स टू DI-DFFT अल्गोरिथम मल्टिप्लायर इज ऑन द इनपुट साइड, वेर इन In radix to DI-FFT algorithm, multiplier is on the output side. Understood the difference? Jala ka clear hota? Yes, sir. So any difficulty here again? Can you remember this point? Yes, sir. So in radix to DI-DFFT algorithm, the input is like multiplier is on the input side and wherein in radix to DI-FFT algorithm the multiplier is on the output side. So that is the one difference, right? So next, you just write down here. So you just write down the output part, x1 of n and x2 of n. The output part mein the kya difference kar laksha dete tumhala? Roll number 35 is there. Roll number 35. हाँ मैडम, यस सर. आर यू एबल टू सी माई स्क्रीन? स्क्रीन स्क्रीन दिसत आहे ना यस सर. तुम्हाला? हाँ, तर आउटपुट मी डिस्प्ले केलं आहे तिथं. ह्याच्यामध्ये काय डिफरन्स लक्षात येतं सांगा मला. x2 ऑफ n मध्ये wn एक्स्ट्रा आहे. ओके, मग तिथं ऑल इन प्रिवियस केस व्हॉट वॉज हॅपन्ड? The multiplier is present in both the sequences. X1 of n मध्ये पण होतं आणि x2 of n मध्ये पण होतं, बरोबर? हाँ मग इथं फक्त सेकंड सिक्वेन्सला मल्टीप्लाय आहे. आर यू गेटिंग दिस डिफरन्स अगेन यस सर. फॉर अदर्स एनी कन्फ्युजन हियर? नो सर. बॉईज, कॅन आय गेट अ रिस्पॉन्स फ्रॉम एनीबडी साइड? यस सर. येत आहे लक्षात प्रॉपर? हाँ एनी कन्फ्युजन इथं? काय कन्फ्युजन आहे का याच्यामध्ये आता? नो सर. कॅन यू रिमेंबर दिस बटरफ्लाय डायग्राम? हे लक्षात ठेवायचं आहे तुम्हाला, राईट? कॅन आय मूव फर्दर? यस सर. ओके, यस सर. नाउ लेट अस ड्रॉ द फायनल डायग्राम फॉर एन इक्वल्स टू If you are taking 8, if n equals to 8, same procedure any. Like if n is 8, how many stages we require? 3 stages again. So ye pehla stage abhi, right? And one more thing you need to remember here. In DI-DFFT, we have applied the input in bit reversal order. Barabar? Are you getting my point? Haan, sir. यहाँ पे इनपुट अपना नेचुरल ऑर्डर में है, ठीक है? एंड वन मोर थिंग यू नीड मेक करेक्शन हियर. तो ये यहाँ पे x0 x1 जो स्मॉल लिखा है, जस्ट मेक इट एज अ कैपिटल, क्योंकि हम फ्रीक्वेंसी डोमेन को स्प्लिट करते जा रहे हैं अभी, राइट? सो दैट इज अ मिस्टेक, जस्ट मेक, जस्ट नो डाउन दैट फर्स्ट. तो अतः सो दिस विल बी द फर्स्ट डायग्राम, जस्ट रिवर्स टू दैट प्रीवियस डायग्राम, ठीक है? This is our first stage.
होप यू आर ऑल एबल टू अंडरस्टैंड दिस. इफ एनीबडी इज हैविंग एनी क्वेश्चन प्लीज आस्क. एंड दैट इनपुट सीक्वेंस इंस्टेड ऑफ स्मॉल एक्स यू राइट कैपिटल एक्स. मेक इट एज कैपिटल एक्स ऑफ 0, कैपिटल एक्स ऑफ 1, कैपिटल एक्स ऑफ 2, कैपिटल एक्स ऑफ 3, कैपिटल एक्स ऑफ 4 लाइकवाइज. टेक दिस डायग्राम. सो एनीबडी हैविंग एनी क्वेश्चन और एनी डिफिकल्टी एनी कंफ्यूजन सो प्लीज अनम्यूट योर माइक एंड यू कैन आस्क मी द क्वेश्चन. फिनिश्ड. हैव यू फिनिश्ड द डायग्राम. यस दिस इज फर्स्ट स्टेज वन कैलकुलेशन राइट. कैन आई मूव टू द नेक्स्ट पार्ट. कैन आई मूव टू द नेक्स्ट यस पार्ट. सर Okay, so that is the first calculation. Then, so this is our first stage calculation. Okay, then this is the second stage calculation. Complete this. येलो कलर का दिखता है क्या आप लोगों को. आर यू एबल टू सी दैट येलो कलर व्हाट इट इज रिटन. हाँ सर दिखता है ना. हाँ. इफ समथिंग इज नॉट विजिबल प्लीज लेट मी नो. दैट येलो कलर्स आर लाइक मल्टीप्लायर्स एंड माइनस वन लिखा हुआ है वहां पे. प्लस वन मतलब इट्स लाइक माइनस वन. द प्रोसेस इज सेम सिर्फ उल्टा है आपका. जो पहला डायग्राम है इट इज जस्ट रिवर्स ऑफ द डायग्राम. Nothing is new in this part again. And please make sure that inputs you are writing with the capital X. फिनिश्ड. यस सर देन यू कैन टेक दिस नेक्स्ट लास्ट पार्ट लास्ट स्टेज.
और यस नाउ हियर द आउटपुट विल बी इन दिस फॉर्मेट. सो व्हाट विल बी द आउटपुट? सो आउटपुट जो आपको मिल रहा है, यू जस्ट राइट इट इन अ स्मॉल एक्स फॉर्मेट. सो स्मॉल एक्स ऑफ 0, एक्स ऑफ 4, एक्स ऑफ 2, एक्स ऑफ 6, एक्स ऑफ 1, एक्स ऑफ 5, एक्स ऑफ 3 एंड एक्स ऑफ 7. आउटपुट यू राइट इट इन अ स्मॉल एक्स फॉर्मेट एंड इनपुट यू राइट इट इन अ कैपिटल एक्स फॉर्मेट. So output should be small x, input should be capital X. So please make that correction. Now, can you tell me the difference in DITFFT and DIFFT? Anybody? So now let me ask. 42 is there? Roll number 42. यस हाँ मैडम, आप बताएंगे मुझे अभी डिफरेंस बाय लुकिंग एट दिस डायग्राम इन द प्रीवियस डायग्राम ऑफ डीआईटी, क्या डिफरेंस है? स्टेज फोर स्टेज थ्री फर्स्ट में आया है और ओके, व्हाट एल्स अगेन? सो हाउ वे आर परफॉर्मिंग देयर द कंप्यूटेशन इज, सो प्लीज रिमेंबर दिस वे. सो इन DITFFT, दैट इज डेसिमेशन इन टाइम, वी आर डूइंग द कंप्यूटेशन लाइक 2 पॉइंट, 4 पॉइंट एंड 8 पॉइंट. वेर एज इन DIFFT वी आर डूइंग द कंप्यूटेशन एज 8 पॉइंट, 4 पॉइंट एंड 2 पॉइंट. दिस इज द फर्स्ट डिफरेंस. इज एवरी वन क्लियर विथ दिस? यस सर सेकेंड पॉइंट, व्हाट इज द सेकेंड डिफरेंस? व्हाट इज द सेकेंड डिफरेंस? सो टुमारो, दिस इज द टास्क फॉर यू पीपल. वी हैव स्टडीड नाउ डीआईएफ एज वेल एज डीआईटी. सो यू राइट अ कंपैरिजन ऑफ DITFFT एल्गोरिथम एंड DIFFT एल्गोरिथम इन योर नोटबुक. सो दिस इज द टास्क. कैन यू राइट डाउन द कंपैरिजन? आई वांट मिनिमम 5 to 6 कंपैरिजन पॉइंट्स. ओके सर कैन यू राइट इट डाउन? जस्ट स्टडी ऑन यस दैट पार्ट एंड राइट डाउन द कंपैरिजन. यू मे एक्सपेक्ट दिस एज अ थ्योरी क्वेश्चन ऑल्सो. दे विल आस्क यू टू राइट द कंपैरिजन ऑफ DITFFT एल्गोरिथम एंड DIFFT एल्गोरिथम. मिनिमम 5 to 6 पॉइंट्स आर रिक्वायर. इफ यू वॉन्ट राइट मोर देन दैट यू कैन राइट इट डाउन, नो प्रॉब्लम. ओके, सो वील स्टॉप द सेशन हियर एंड टुमारो अगेन वी विल फर्दर कंटिन्यू विद दैट कंपेरिजन पार्ट. ओनली वील डिस्कस, देन वील सॉल्व द एग्जाम्पल्स ऑन दिस पार्ट. नाउ यू कैन स्टार्ट मार्किंग योर अटेंडेंस. हेलो, यस, मैसेज सेंड होता है सर, A44। A44 मैसेज सेंड होता है का? ठीक है. एंड मोस्ट ऑफ यू आर राइटिंग रिपीटेड मैसेजेस, प्लीज डोंट डू दैट. सो एक बार प्रेजेंट लगाने के बाद हो गया, सो इट विल कम एज अ प्रेजेंट टेंस.